हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल केयर फॉर यू। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही बढ़िया नुस्खा जो कि आपकी सर्दी खांसी को चुटकियों में गायब कर देगा। जब सर्दियाँ आ जाती हैं तो हम अपने आप को बहुत प्रोटेक्ट करते हैं, मगर उसके बावजूद भी हमें सर्दी जुकाम खांसी हो ही जाती है। फ्रेंड्स, ये प्रॉब्लम मेन देखी गई है, हर किसी को होती है। अगर आपको थोड़ी सी भी खांसी हो जाती है तो पूरे दिन में आपको खांसी आए या ना आए, मगर जैसे ही आप सोने जाते हैं तो उस समय आपको खांसी आती ही आती है। और बच्चों में ये प्रॉब्लम खासकर होती है कि जैसे ही आपने बच्चों को सुलाया है, गोदी का बच्चा है, छोटा बच्चा है या उससे थोड़ा बड़ा बच्चा है या बड़े ही क्यों नहीं है, खांसी सबको ही आती है। और फिर खांसी के कारण कफ उनके गले तक आ जाता है, जिसकी वजह से कई बार उनको वॉमिट भी हो जाती है। और फिर बच्चों के कपड़े, पूरा बेड पूरा गंदा हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगती है। क्योंकि बच्चों के साथ ये ज़्यादातर प्रॉब्लम होती ही है कि जब भी बच्चे वॉमिट करते हैं तो वो समय मोस्टली रात को ही करते हैं खांसी के कारण, जिसकी वजह से पूरा बेड, पूरे कपड़े गंदे हो जाते हैं और रात को ही हमें चेंज करना पड़ता है ये सभी। और ठंड के समय ये सब चेंज करना, बच्चों के कपड़े और बेडशीट चेंज करना काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। बच्चे को फिर ठंड और ज़्यादा लग जाती है तो ये उसको और नुकसान करता है, मगर वॉमिट आ जाती है तो फिर उतारना ही पड़ता है और चेंज करना ही पड़ता है। तो फ्रेंड्स, ये प्रॉब्लम मैंने भी बहुत ज़्यादा फेस की है, मगर मेरे को एक नुस्खा मिला है जो कि बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, कारागार नुस्खा है। फ्रेंड्स, ये नुस्खा मैंने एक आयुर्वेदिक किताब में पढ़ा था और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। ये नुस्खा मैंने अपने बेटे के ऊपर, हस्बैंड के ऊपर और अपने जो बड़े हैं उनके ऊपर और अपने खुद के ऊपर भी आजमाया है। ये सबके ऊपर काम करता है और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो फ्रेंड्स, इसमें हमें कुछ ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस हमें इसमें एक चीज़ की ही ज़रूरत है। तो देख लेते हैं वो क्या चीज़ है और कैसे हमें इसे अप्लाई करना है। तो फ्रेंड्स, सोने से पहले हमें इसको यूज़ करना है और हमें इसके लिए चाहिए विक्स। बस यही एक चीज़ हमें चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसमें हमें क्या करना है, चाहे वो बच्चा हो या बड़ा हो, जिस किसी को भी सर्दी खांसी जुकाम हो, तो विक्स हम यूज़ करते हैं नॉर्मली इंसान की छाती पर, पीठ पर, नोज़ पर और गले पर। अगर फ्रेंड्स आपको वहाँ पे लगाना है तो लगाइए, अगर नहीं लगाना है तो नहीं लगाइए। और खांसी रोकने के लिए सबसे पहले विक्स को आपको लगाना है पैरों के तलवे पर, और इसके बाद आपको एक और केयर करनी है, सावधानी करनी है, वो भी हम आपको बताते हैं। तो ये जो पैरों के तलवे होते हैं, यहाँ पर आप विक्स लगा के अच्छी तरह से मालिश कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने विक्स लगा लिया है पैरों पर और मालिश कर रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने विक्स को गुड अमाउंट में लेकर तलवों में अच्छी तरह से मला है, अच्छी तरह से मालिश कर दी है। आप विक्स को पूरे तलवों में अच्छी तरह से लगाइए और हल्के हाथों से मालिश कर दीजिए। अगर फ्रेंड्स विक्स कम है तो आप और ले सकते हैं। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, आपको ये उंगलियों में भी लगाना है अच्छी तरह से। अब ये जो नुस्खा है वो काम कैसे करता है फ्रेंड्स? अब ये नुस्खा इसलिए भी काम करता है फ्रेंड्स क्योंकि साइंटिस्ट भी मानते हैं कि पैरों से हमें ठंड बैठ जाती है और विक्स जो होती है वो हमें गर्मी देती है। और जब तलवे गर्म रहते हैं तो हमारी बॉडी में ठंड नहीं चढ़ पाती है, जिसकी वजह से हमें सर्दी जुकाम खांसी नहीं होता है। मेन ये खांसी पर वर्क करता है क्योंकि जब हमारे पैरों से ठंड चढ़ती है तो कफ बढ़ता है और खांसी आती है। तो सोते समय हमारे शरीर में कफ बढ़ता है, जिसकी वजह से हमें खांसी आती है। तो साइंटिस्ट भी इस बात को मानते हैं फ्रेंड्स कि आप जब पैरों में विक्स लगाते हैं तो उसकी वजह से हमारे पैर गर्म होते हैं और खांसी रुक सकती है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, आप ज़रूर आजमाइए इसको। ये 100% इफ़ेक्टिव है। अब विक्स लगाने के बाद हमें क्या करना है, इसके बाद आप कोई भी सॉक्स ले लीजिए, कॉटन, नायलॉन, आप जो आपके पास सॉक्स अवेलेबल है आप वो लीजिए। आप रात में पहन रहे हैं तो कॉटन होगी तो बहुत ही अच्छा है, वरना जो सॉक्स आपके पास है आप उसी को पहन लें। फ्रेंड, जिसको भी आपने विक्स लगाई है वो बच्चा है या बड़ा है, उसके तुरंत बाद आप उसे सॉक्स पहना दे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप अच्छी तरह से मसाज कीजिए अपने तलवों की, ऊपर आपको विक्स लगाने की जरूरत नहीं है और झटपट से उसे सॉक्स पहना दीजिए। और फ्रेंड्स, इस बात का आप ध्यान रखें कि आपको रात को ये सोने से जस्ट पहले करना है। आप विक्स लगाएं, उसको अच्छे से मसाज करें और तुरंत सॉक्स पहने और सो जाएं। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, इसके बाद आपको बाहर नहीं निकलना है, आपको रजाई कंबल में ही रहना है क्योंकि हमारे पैरों को इसके बाद गर्मी मिलनी चाहिए और इसकी गर्मी बाहर नहीं निकलनी चाहिए। और फ्रेंड्स, इस नुस्खे को आजमाने के बाद ही उसी समय आपको 2 से 3 मिनट के अंदर ही देखिएगा आपको खांसी आनी बिल्कुल ही बंद हो जाएगी।
और अगर आपको खांसी ज़्यादा है तो आप थोड़ी सी ज़्यादा विक्स लगाइएगा, क्योंकि विक्स ही हमारे पैर को, तलवों को गर्म करने का काम करती है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी गर्म रहेगी। फ्रेंड्स, ये 100% इफ़ेक्टिव है, बहुत ही अच्छा नुस्खा है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको ये इफ़ेक्टिव लगे तो आप इसको ज़रूर अपनी फैमिली और फ्रेंड्स को शेयर करिएगा। और फ्रेंड्स, हमें ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और फ्रेंड्स, साथ में ही सब्सक्राइब भी करें और साथ में ही नोटिफिकेशन बेल भी दबाएं, ताकि अगर हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली न्यू और इफ़ेक्टिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, बाय बाय, टेक केयर एंड सी यू सून।